पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने सबसे बड़े सूबे में सबसे बड़ा महाज खोल दिया है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को हटाने के लिए हिकमत अमली पर अमल पैरा दरामद शुरू कर दिया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पंजाब असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हमजा शहबाज से मुलाकात की और इन हाउस तब्दीली समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। मीडिया से गुफ्तगू में बिलावल भुट्टो ने कहा कि वजीर आज़म ने जितने एतमाद के वोट हासिल किए उतने तो अरकान भी ऐवान में मौजूद नहीं थे। लोटे भरे हुए इधर, वो लोटे किधर है? पढ़े ना साहब, इनको पढ़ना नहीं आता है, इनको नहीं आता है। आप पढ़े सर। स्पीकर साहब, आप पढ़े। स्पीकर साहब, रूल 8 में जाए। सर रूल 8 का सब सेक्शन 1 दिखाएं इनको। स्पीकर साहब, जो जीटीए वालों ने 6 नाम दिए, पहले उनकी इन्वेस्टिगेशन करें। 6 नाम जीटीए वालों ने दिए और पहले उनको बाहर निकाले। और जो 16 नाम, जो 16 बंधु ने वोट नहीं किया वहाँ पे इनके सेनेटर को, उनको बाहर निकाले। वो किस किस के 6 नाम है, पहले अखलाकियात का मुजाहरा करें, उन बंधु के नाम दे। और जो कल इन्होंने वोट लिया है प्राइम मिनिस्टर का, वो भी 237 से वोट लिया है, वो भी 237 से वोट लिया है और लोगों को कंट्रोल रूम में बिठा बिठा के वोट किया लिया है। इजहार भाई आप पढ़े जरा। सर मैं पढ़ रहा हूँ सर। जब आप नशिस्तें अलॉट करते हैं तो उमूमन लेफ्ट साइड आप ट्रेजरी को देते हैं और ये राइट साइड अपोजिशन को देते हैं। जरूरी नहीं है, स्पीकर कैन मेक एनीबॉडी सिट एनीवेयर। पीटीआई के लोगों की डिमांड जमहूरी है। पिछली बार भी आपने देखा 13 जमीर फरोज हमारे ही पीछे बैठे रहे। 13 जमीर फरोज बैठे रहे सर हमारे पीछे। देखिए, और ये आप रूल 8 को मानते ही नहीं मानते। ये आपकी ये है, लेकिन सर अगर एक आप रूल 8 को मानते ही नहीं मानते, ये तो नहीं मानते, इनको तो पता ही नहीं है। इलेक्शन कमीशन का जजमेंट है सर, इनको सिर्फ बदमाशी करने का पता है। कोई भी मेंबर पार्टी चेंज करता है तो वो रिजाइन करने का पाबंद है। बात सुने इजहार भाई, पता नहीं कितने जमीर फरोश इधर बैठे हुए हैं, सबको निकालोगे क्या? जजमेंट है कि मेंबर जो भी पार्टी चेंज करेगा वो रिजाइन करेगा।